फ्रेंड, गाड़ी VW की वेंटो पेट्रोल इंजन है। कस्टमर कंप्लेन है कि गाड़ी पिकअप नहीं ले रही और चेक इंजन लाइट EPC का लाइट आ रहा है अंदर। तो एक बार मैं दिखाता हूँ आपको इंजन स्टार्ट करके। इंजन स्टार्ट किया, चेक लाइट आ रहा है और चलाएंगे तो EPC का लाइट भी आता है साथ में। और गाड़ी मिसफायर हो रहा है, गाड़ी जैसा भागना चाहिए वैसे भाग नहीं रहा है, बोलते पिकअप नहीं है। तो अभी मैंने स्टार्ट किया तो गाड़ी मिसफायर हो रहा है। तो चेक लाइट किस चीज़ का है, एक बार पहले स्कैनिंग कर लेंगे। स्कैनिंग में क्या रिपोर्ट आता है उसके ऊपर काम करेंगे अपन। तो मैंने स्कैनर लगाया हुआ है, गाड़ी को स्कैन कर लेते एक बार। VW ECM ओके। और ये DTC, यहाँ पे फॉल्ट कोड आ रहा है। सिलेंडर 1 मिसफायर, रैंडम मल्टीप्ले सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड, सिलेंडर 1 इंजेक्टर सर्किट। यहाँ पे देख सकते हो। इसको एक बार क्लियर करते हैं। क्लियर हो गया। रीड फॉल्ट कोड। तो अभी कुछ फॉल्ट कोड नहीं है, चेक लाइट चली गई है, लेकिन गाड़ी मिसफायर कर ही रही है अभी भी। वापस से बंद करके स्टार्ट किया, अभी गाड़ी नहीं चालू हो रही, बंद हो गई गाड़ी। तो गाड़ी मिसफायर क्यों कर रही है उसके ऊपर अपन काम करेंगे। बाहर की तरफ चलता मैं आपको दिखाता हूँ इंजन की। इंजन मिसफायर कर रहा है, आप लोग देख सकते हो। इसका कॉइल में करंट आ रहा है, मैंने कॉइल चेक किया हुआ है, कॉइल प्लग सब चेक किया है, कॉइल में करंट आ रहा है। इसका जो प्रॉब्लम है मैं वो आपको बताऊंगा। कॉइल ओके है, कॉइल मैंने पलटी करके भी देखा है, कॉइल में करंट आ रहा है, प्लग भी अच्छे हैं। इसका जो प्रॉब्लम है ये फ्यूल इंजेक्टर है 1 नंबर का, इसके अंदर करंट नहीं आ रहा है। आपको मैं दिखाता हूँ टेस्टिंग लाइट लगा के। फ्यूल इंजेक्टर 1 नंबर मिसफायर है, कॉइल बराबर है, प्लग बराबर है, फ्यूल इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा है 1 नंबर में, वो मैं आपको दिखाता हूँ। टेस्टिंग लाइट लगाया है, इंजन को स्टार्ट करेंगे। इंजन स्टार्ट किया है, यहाँ पे करंट आना चाहिए, करंट नहीं आ रहा है। 2 नंबर में चेक किया है, 2 नंबर में आ रहा है, लेकिन 1 नंबर इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा है। आप लोग देख सकते हो मेन करंट आ रहा है इसमें, लेकिन जो इंजेक्टर से पल्स आता है ना ECM से, वो नहीं आ रहा है। देखो मेन आ रहा है, इंजेक्टर से जो पल्स आना चाहिए वो पल्स नहीं आ रहा है। ये जो वायरिंग गया है ECM में, यहाँ पे ECM है, आपको मैं दिखाता हूँ, मैंने चेक किया हुआ है, आपको बता रहा हूँ वापस से। तो जो 1 नंबर इंजेक्टर का वायर है ये वाला है ECM में, ECM से यहाँ से इंजेक्टर को गया है, तो यहाँ पे भी करंट नहीं आ रहा है। ये 2 नंबर का है, इसमें करंट आ रहा है, इसमें दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो 2 नंबर में करंट आ रहा है, आप लोग देख सकते हो। 2 नंबर हल्का सा लाइट जलेगा, ये देखो 2 नंबर में आ रहा है, लेकिन 1 नंबर में नहीं आ रहा है। ये 1 नंबर का वायर है पर्पल वाला, इसमें लगाया मैंने, इसमें भी करंट नहीं आ रहा है, यहाँ पे भी। इसका मतलब है कि यहाँ से वायरिंग इंजेक्टर तक ओके है, ECM में इसको करंट नहीं दे रहा है। ये देखो 2 नंबर में बराबर है, लेकिन 1 नंबर में करंट नहीं आ रहा है। ये देखो, ये आप लोग देख सकते हो।
इसका जो प्रॉब्लम है ECM का है, वायरिंग का इशू नहीं है, इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा जिसकी वजह से गाड़ी मिसफायर हो रहा है। तो ECM को खोलते हैं, ECM को एक बार रिपेयर करते हैं, देखते हैं रिपेयर होता है क्या। रिपेयर हो गया तो बेस्ट है, नहीं तो फिर दूसरा डालेंगे क्योंकि गाड़ी पूरा वाइब्रेशन कर रहा है, आप लोग देख सकते हो। इसको लगा देता हूँ मैं वापस से। शॉकेट मैंने लगा दिया है लेकिन इंजन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि एक नंबर इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा है। पहले कॉइल चेक किया, प्लग चेक किया, सब बराबर मिला। फिर इंजेक्टर में करंट चेक किया तो इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा है एक नंबर में, यहाँ पे भी नहीं आ रहा है। ECM करंट नहीं दे रहा है, मेन आ रहा है, पल्स नहीं आ रहा है। तो ECM को खोलेंगे और चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। अगर रिपेयर हो गया तो रिपेयर कर देंगे, नहीं तो फिर दूसरा डालेंगे। तो गाइस ECM मैंने चेक कराया, ECM रिपेयर नहीं हुआ है। रिपेयर करने की कोशिश की है लेकिन रिपेयर नहीं हुआ है। तो दूसरा ECM लाया मैंने, इसका डाटा ट्रांसफ़र करके। तो यहाँ पे मेरे पास दूसरा ECM है, सेकेंड हैंड है, अच्छा है, आप लोग देख सकते हो। ये गाड़ी का है और ये दूसरा ECM है, सेम पार्ट नंबर का, सेम चीज़। तो अभी इसको लगा लेता हूँ। इसको लगाने के बाद देखते हैं कि जो हमारा मिसिंग का प्रॉब्लम था फर्स्ट नंबर, उसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। ECM को कनेक्ट कर दिया हूँ, ये हमारा जो नया ECM है। करते इंजन को स्टार्ट। इग्निशन ऑन किया है, इंजन स्टार्ट किया मैंने। EPC की लाइट, चेक लाइट चली गई। लाइट तो पहले भी क्लियर हो रही थी। इंजन का वाइब्रेशन 0 हो गया है, देख सकते हो। थोड़ा भी मिसिंग नहीं कर रहा है, सिलेंडर के सॉकेट सब लगे हैं। और जिसमें करंट नहीं आ रहा था एक नंबर में, ये वाला वायर है, इसमें करंट आया क्या देखते हैं। प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है लेकिन करंट भी आपको दिखाता हूँ कि करंट आया कि नहीं आया। इंजन स्टार्ट है, पहले यहाँ पे करंट नहीं आ रहा था, पल्स अभी आने लगा है, आप लोग देख सकते हो। ये सिलेंडर नंबर 1 का वायर है, ये ECM से करंट नहीं आ रहा था। जूने वाले ECM पे गाड़ी मिसफायर कर रही थी और सिलेंडर 1 का मिसफायर था। कॉइल प्लग चेक किए तो ओके थे, तो इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा था। इसका ये प्रॉब्लम था, करंट नहीं आने का। अभी मैंने दूसरा लगाया है, करंट आने लगा है और इंजन भी स्मूथ हो गया हमारा, आप लोग देख सकते हो। कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसा रहना चाहिए ओरिजिनल वैसा है। जो प्रॉब्लम था ECM के अंदर था, ECM शॉर्ट था, एक नंबर इंजेक्टर को करंट नहीं दे पा रहा था, तो ECM रिपेयर नहीं हुआ है। तो मैंने रिप्लेस किया है ECM और जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो गया, आप लोग देख सकते हो। सेकेंड हैंड ECM डाला है और प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया। तो इसको मैं टेपिंग कर लेता हूँ, वायरिंग कर लेता हूँ और इसको अपनी जगह पे फिक्स कर लेता हूँ। सो गाइस फाइनली जो प्रॉब्लम था हमारा सॉल्व हो गया है। ECM का प्रॉब्लम था, ECM डाल दिया है, सेकेंड हैंड डाला है, अच्छा डाला है। एक नंबर इंजेक्टर में करंट नहीं आ रहा था, तो वोल्टेज चेक किया मैंने, 12 वोल्ट मेन आ रहा था, लेकिन जो ECM से पल्स आता है वो नहीं आ रहा था। तो वायरिंग चेक किया था मैंने मल्टीमीटर से, तो मल्टीमीटर पे भी वायरिंग ओके दिखा रहा था। ECM से चेक किया मैंने, ओके था। तो ECM दूसरा डाला मैंने, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ECM रिपेयर नहीं हुआ है तो दूसरा डाल दिया है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो गाइस फाइनली गाड़ी रेडी हो गई है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।